सत श्री अकाल जी। अज असी पहुँचे हाँ कैंड पकौड़ियां वाले। एक लुधियाने के पन्नू पकौड़ियां वाले ने ते एक कैंड पकौड़ियां वाले। ये मलेरकटला रोड के उत्ते ने। अज इतने पकौड़े खा के देखा जाऊगा जी की फर्क है जी उन्होंने पकौड़ियां ते इन्हां दे पकौड़ियां विच। एक अंदर बैठण वाली सीटिंग देखी होनी तुसी। एक आ देसी जुगाड़ लगा के आ बाहर सीटिंग बनाई है बिल्कुल नहर के कंढे ते। आ देखो जी।